हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ डॉक्टर विलास भुई। दोस्तों, ये एक होम्योपैथिक चैनल है एंड इन दिस चैनल आई शेयर अबाउट सम होम्योपैथिक टिप्स, आई शेयर अबाउट सम होम्योपैथिक रेमेडीज अकॉर्डिंग टू माई नॉलेज, अकॉर्डिंग टू माई क्लिनिकल एक्सपीरियंस। सो अभी तक अगर आप इस चैनल में नए हैं एंड इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल, बहुत ही इफ़ेक्टिव, बहुत ही इंफॉर्मेटिव एक चैनल हो सकती है। तो दोस्तों, चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज जिस टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे वो बहुत ही एक कॉमन टॉपिक है। इस टॉपिक का नाम है काफ, जिसको खांसी बोला जाता है। तो दोस्तों, ये जो खांसी या काफ होता है बहुत ही कारण से हो सकता है। जैसे ठंड लगने से खांसी होता है, जैसे गला में कुछ इन्फेक्शन अगर होगा तो खांसी हो सकता है। ऐसे बहुत सारा रीज़न होता है खांसी का। चाइल्ड से लेके एजेड पर्सन, किसी को भी ये काफ का बीमारी, ये खांसी का बीमारी हो सकता है। तो अगर आप अक्सर खांसी का बीमारी में जूझते हैं, खांसी का बीमारी आपका अगर होता है तो ये जो वीडियो है, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल एक वीडियो हो सकता है। तो खांसी का कुछ इफेक्टिव होम्योपैथिक रेमेडीज हम इस वीडियो में शेयर करेंगे, तो ये जो वीडियो है आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, आज का पहला जो मेडिसिन है, होम्योपैथिक दवाई है, उसका नाम है एकोनाइट। कौन सा खांसी में ये यूज़ करेंगे? अगर आपका खांसी ठंडा लगने की वजह से या फिर ठंडा हवा में घूमने की वजह से अचानक से शुरू हो गया है और उसके साथ आपका नाक से कच्चा पानी निकल रहा है, आँख से पानी निकल रहा है, उसके साथ बहुत सारा छींक है, तो इस टाइप का खांसी में आप एकोनाइट 30 पोटेंसी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो एकोनाइट रेमेडी है, ये अचानक से अगर कोई बीमारी हो जाए, चाहे कोई किसी भी बीमारी में हो, हेडेक हो सकता है, खांसी हो सकता है, अगर अचानक से सडनली वो बीमारी शुरू हो जाए तो उस बीमारी में बहुत ही अच्छा काम कर सकता है। तो इस केस में भी, मतलब खांसी के केस में भी, अगर आपका अचानक से खांसी शुरू हो जाए ठंडा लगने की वजह से, तो इस केस में आप एकोनाइट यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, इस केस में आप एकोनाइट 30 पोटेंसी में 2 ड्रॉप करके 1 घंटा बाद लेते रहिए। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको 4 या 5 डोज में ही मिल जाएगा। दोस्तों, नेक्स्ट जो रेमेडी है, अगला जो दवाई है, उसका नाम है जस्टिसिया मदर टिंचर। जस्टिसिया, ये जो दवाई है, खांसी के लिए एक स्पेसिफिक रेमेडी है। खांसी के लिए बहुत ही स्पेसिफिक एंड इफेक्टिव रेमेडी है ये होम्योपैथी में। ये जो दवाई है, किसी भी खांसी में आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका खांसी है एंड कोई भी दवाई आपको सूट नहीं कर रहा है, किसी भी दवाई से आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है, तो इस दवाई को आप याद कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो दवाई है मदर टिंचर में यूज़ किया जाता है। अगर आपका खांसी हुआ है तो इस खांसी में आप जस्टिसिया मदर टिंचर 5 बूंद करके 1 घंटा बाद 8 से 10 डोज लेते रहिए। 8 से 10 डोज में आपका खांसी कम हो जाएगा। अगर इस इफेक्टिव रिजल्ट आपको नज़र आए तो इस दवाई को 2 दिन कंटिन्यू करिएगा। और हाँ दोस्तों, ये जो मदर टिंचर दवाई है, इसको आप ज़रूर 1 चम्मच पानी में या हाफ कप पानी में मिला के लीजिएगा। दोस्तों, अगला जो दवाई है स्पॉन्जिया 30 पोटेंसी, स्पॉन्जिया टोस्टा इसका पूरा नाम है। दोस्तों, अगर आपको खांसी है और खांसी के साथ अगर आपको ब्रीदिंग डिफिकल्टी है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, तो इस केस में आप स्पॉन्जिया को याद कर सकते हैं। दोस्तों, स्पॉन्जिया का खांसी में हम अक्सर एक साई साई करके आवाज़ देखते हैं। तो अगर आपको खांसी के साथ सीने से एक साई साई करके आवाज़ निकल रहा है और उसके साथ आपको ब्रीदिंग डिफिकल्टी भी है, तो इस खांसी में आपको स्पॉन्जिया टोस्टा यूज़ करना चाहिए 30 पोटेंसी में। दोस्तों, ये जो स्पॉन्जिया का खांसी है, अक्सर गर्म पानी या गर्म कुछ भी चीज़ खाने से लगभग आराम होता है। मतलब आपका खांसी हो रहा है और इस खांसी में अगर गर्म कुछ चीज़ पीने से आपका खांसी आराम मिल रहा है और इसके साथ आपको ब्रीदिंग डिफिकल्टी भी है, उसके साथ चेस्ट से एक साई साई करके आवाज़ निकल रहा है, तो इस टाइप का खांसी में आप स्पॉन्जिया यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, स्पॉन्जिया का खांसी बात करने से बढ़ जाता है, स्पॉन्जिया का खांसी चलने से बढ़ता है, सोने से बढ़ता है, कुछ पीने से या खाने से बढ़ता है। किसी भी काम करने से अगर आपका खांसी बढ़ जाता है तो भी आप स्पॉन्जिया का नाम याद कर सकते हैं और स्पॉन्जिया यूज़ कर सकते हैं। तो इस खांसी में, इस टाइप का खांसी में
आप स्पॉन्जिया 30 पोटेंसी में 1 ड्रॉप करके 2 घंटा बाद ले सकते हैं डायरेक्ट जीभ में, डायरेक्ट ऑन द टंग। दोस्तों अगला जो दवाई है उसका नाम है एरालिया रेसिमोसा। ये जो दवाई है ये भी खांसी का या कफ का स्पेसिफिक एक दवाई है। अगर आपका खांसी सोने से बढ़ जाता है, आप सो रहे हैं, बेड में जा रहे हैं, सो रहे हैं, सोने से ही आपका खांसी बढ़ जा रहा है, तो इस टाइप का मॉडलिटी, इस टाइप का बढ़ना आपका खांसी में अगर है तो इस केस में आप एरालिया रेसिमोसा मदर टिंचर यूज़ कर सकते हैं। एंड 5 बूंद करके ये जो एरालिया रेसिमोसा दवाई है हाफ कप या फिर 1 चम्मच पानी में मिला के आधा घंटा या 1 घंटा बाद आपका खांसी का जो इंटेंसिटी है उसके हिसाब से ले सकते हैं। दोस्तों अगला जो दवाई है वो दवाई का नाम है रियोमैक्स। दोस्तों ये जो दवाई है रियोमैक्स, ये भी खांसी का बहुत ही अच्छा, बहुत ही इफेक्टिव एक कारगर एक दवाई है। अगर आपका गला में सुरसुरी दे रहा है और उसके बाद खांसी हो रहा है, गला में सुरसुरी दे के आपका खांसी अगर हो रहा है और वो खांसी में आप अगर टॉर्च दे के गला के अंदर देखिएगा तो देखने को मिलेगा कि गला का जो अंदर जो ओवुला रहता है, ओवुला नीचे तक खिसकता है, नीचे तक टच हो रहा है और नीचे टच होने के कारण आपका खांसी हो रहा है, सुरसुरी दे के खांसी हो रहा है गला में। तो इस टाइप का अगर सुरसुरी दे के सूखा खांसी आपका हो रहा है तो इस केस में आप रियोमैक्स ये जो रेमेडी है इसको यूज़ कर सकते हैं 6 पोटेंसी में। तो गला में सुरसुरी दे के अगर आपको खांसी हो रहा है तो रियोमैक्स 6 पोटेंसी आप 2 ड्रॉप करके 1 घंटा बाद लीजिए, बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट आपको इस केस में भी मिलेगा। दोस्तों ये था कुछ इफेक्टिव होम्योपैथिक रेमेडीज़ जो कि हम अभी शेयर किए आपके साथ। खांसी में ये जो सारा दवाई है, ये दवाई बहुत ही इफेक्टिवली यूज़ होता है, बहुत ही अच्छा तरह से यूज़ होता है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है खांसी में ये सब दवाई यूज़ करने से। तो आपका अगर ये सब लक्षण है खांसी में तो सिम्टम्स मिला के आप इस सब दवाई को ले सकते हैं। कोई भी एक दवाई को लीजिएगा, सिंगल रेमेडी यूज़ कीजिएगा, सिम्टम्स मिला के आपके साथ बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट आपको मिलेगा। तो दोस्तों इसका सेकेंड पार्ट हम ज़रूर अपलोड करेंगे क्योंकि खांसी का बहुत सारा इफेक्टिव होम्योपैथिक रेमेडीज़ है और भी बहुत सारा दवाई है होम्योपैथी में खांसी का, तो वो शेयर कर देंगे, दूसरा एक वीडियो में अपलोड कर देंगे। तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो ज़रूर देखते रहिए। दोस्तों ये वीडियो अगर अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बोलिएगा कि कौन सा टॉपिक के बारे में नेक्स्ट हम वीडियो अपलोड करें। अगर ये वीडियो आपको इफेक्टिव लगे तो वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा फैमिली एंड फ्रेंड के साथ। आखिर में चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड पास का जो बेल आइकन दिया हुआ है बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन में टैप कर दीजिएगा ताकि आपको मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों ऐसे ही और एक वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।